गांव में इस हवेली के बारे में सबसे पहले जो कहानियां शुरू हुईं, वो 1960 के आसपास थीं। एक रात कुछ गांव वाले ने देखा कि हवेली की खिड़कियां बिना किसी वजह के खुली थीं और अंदर से हल्की सी रोशनी आ रही थी। किसी ने उस रोशनी के बारे में पूछताछ की, लेकिन किसी को जवाब नहीं मिला। धीरे धीरे हवेली को लेकर डर का माहौल बढ़ने लगा। लोगों का कहना था कि उस हवेली में एक आदमी रहता था, जिसका नाम था राजपाल। वह एक दिन अचानक गायब हो गया था और उसके बाद से हवेली में अजीब घटनाएं होने लगी। दूसरे दशक 1970 198 मूल